घर के अनयूज्ड चीजों से ड्रिल मशीन कैसे बनाए, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हमने सबसे पहले बोतल लिया है। सोल्डिंग आयरन की मदद से हम बोतल के पीछे छेदा करके कनेक्टर को लगाएंगे। उसी तरीका से हमें स्विच और लाइट का भी कर लेना है। बोतल के नीचे हम सॉकेट को लगा देंगे। सॉकेट के प्लस वाले वायर को हम स्विच के नीचे लगा लेंगे। स्विच के ऊपर वाले हिस्से में हमें वायर लगाना है। हम लाइट का वायरिंग करेंगे। ये ब्लू वाला और व्हाइट वाला वायर को जोड़ेंगे। अब हम मोटर को लगाएंगे बोतल के ऊपर। इसके अंदर जा नहीं पा रहा है तो हम इसे सोल्डिंग आयरन की मदद से हल्का हल्का इसे इस तरीके से हम घुमा देंगे हल्का हल्का, तो ये पिघल जाएगा। हमने सब वायरिंग कर दिया है। मोटर और लाइट जल रहा है। अब हम इसे सोल्डिंग करके पैक करेंगे। अब हम इसे सजा देंगे। थोड़ा सा हम पेन के नीचे से काट लेंगे। कटे हुए पेन के बीचों बीच हमें सोल्डिंग आयरन से छेदा कर लेना है। स्क्रू के ऊपर वाले सर को प्लास की मदद से काट लेना है और साथ ही प्लास की मदद से कस लेंगे। ये हमारा ड्रिल बिट बन के तैयार है। अब इसमें हम हर एक माल पेपर लगाएंगे। पेपर को कैंची की मदद से कट कर लेना है। पेपर कट करने के बाद फेविक्विक की मदद से इसे साट लेना है। अब चलिए टेस्टिंग टाइम। ड्रिल बिट को लगा लेना है। चलिए हम इस प्लास्टिक के डब्बा पे छेदा करते हैं हमारा ड्रिल मशीन। देख सकते हैं प्लास्टिक में भी छेदा हो गया है। चलिए अब चाकू को बजाते हैं। देख सकते हैं चाकू एकदम बज गया है। हाथ कट जाएगा।